Good morning, class prep. How are you? I hope you all are good, and I hope you all have enjoyed your summer vacations. So, welcome you all in the class. So, kids, today we will revise phonic sounds. Today we will revise the sounds of all the alphabets. So, let's start. So, first of all, we will revise sound from letter A to letter E. हम लेटर A से लेटर E की साउंड्स रिवाइज करेंगे. सो मैम आज आपको कुछ हिडन दिखा रही है. हिडन मीन्स कुछ छुपा के मैम ने रखा है. अब आपको पिक्चर को आइडेंटिफाई करना है और बताना है कि ये कौन सा पिक्चर है और ये कौन से लेटर से स्टार्ट होता है. सो दिस इज अ कैट. ख ख कैट. ख ख कैट. नाउ आप सब बच्चे नेक्स्ट पिक्चर को देखेंगे. मैम आपके सामने कौन सा पिक्चर लेके आ रही हैं अपने ट्रेजर से. So, hidden treasure में you will see, identify. This is elephant. Elephant. So, next picture is a wow. Aha. Dog. Dog. Now, very common and simple picture. So identify this picture. Ball. Ball. So right now we have read apple, ball, cat, dog, एलिफेंट. चलो आगे बढ़ते हैं. सो अब हम कौन सी सीक्वेंस करेंगे. लेटर एफ से लेटर जे तक की सीक्वेंस. सो अब मैम आपको पिक्चर्स को ओपन करके बताए हैं. सो लेट्स सी अब हमारे पास क्या आया है. गोरिल्ला. गोरिल्ला. नेक्स्ट पिक्चर में क्या आता है आप लोगों के लिए. फिश. फिश. नेक्स्ट पिक्चर में देखते हैं आपको क्या दिखता है. अगेन फिश. अगेन फिश. नेक्स्ट पिक्चर इज जल्दी से बताएंगे कौन सा पिक्चर है ये. कौन सा पिक्चर है ये. इंसेक्ट. इंसेक्ट. जो भी छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं उनको क्या बोलते हैं. इंसेक्ट. जल्दी से देखते हैं आगे क्या है. हैट. हैट. नेक्स्ट पिक्चर हमारे पास कौन सी है. जूस. जूस. नाउ फिश. गोरिल्ला. हैट. इंसेक्ट. जूस. नाउ अब हमारी कौन सी सीक्वेंस आएगी. लेटर के से लेटर ओ तक के लेटर्स विद पिक्चर्स. सो देखते हैं मैम के ट्रेजर हंट में क्या है. सो जल्दी से फाइंड आउट करेंगे. जल्दी से बताएंगे कौन सा है. जल्दी से बताएंगे. मैम वापस दिखा रही हैं आपको. जल्दी से सोचेंगे कौन सा है. तो क्या सोचा आपने. मामा मंकी सोचा है.
ममा मंकी। ओके, तो हम चेक भी कर सकते हैं कि हमारा आंसर करेक्ट है कि नहीं। उससे पहले हम नेक्स्ट पिक्चर को आइडेंटिफाई करेंगे। ऑक्टोपस, ऑक्टोपस। नेक्स्ट पिक्चर जल्दी से बता दो भाई। किंगारू, किंगारू। ओहो, ये तो बड़ा प्यारा गेम है। ऑक्टोपस तो हमने कर लिया मैम, किंगारू भी हमने कर लिया मैम। अब हम क्या करेंगे? ये कौन है? लायन, लायन। जल्दी से, अगर हमारा कोई भी आंसर रॉन्ग होता है तो हम वापस रीचेक भी करेंगे। ये क्या दिख रहा है? नोज दिख रहा है क्या दिख रहा है ये आपको? नहीं समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे किंगारू, लायन, मंकी, नोज, ऑक्टोपस। अब हमारी नेक्स्ट सीक्वेंस कौन सी आती है? P to T की, लेटर P से T तक की। सो देखते हैं हमारे पिटारे में क्या आया है। सन। नेक्स्ट हमारे पास जो आया है वो क्या आया है? पिग। ओके, लेट्स ट्राई। नेक्स्ट पिक्चर में क्या है ये? व्हाट इज दिस? क्या हो सकता है ये? रिंग हो सकती है ये। रिंग। चलो कोई बात नहीं, हम आगे चेक करेंगे आपके आंसर्स को। अब नेक्स्ट पिक्चर देखेंगे ना, क्या है ये? ट्रक है या आप बताएंगे क्या है ये? ट्रक है ये। ओके, अगर आपको ऐसा लग रहा है या कहीं पे भी कुछ कंफ्यूजन है तो हम अपना आंसर्स को टैली करेंगे। क्वीन और रोज। रोज। ओके, सो विल चेक आवर आंसर। पापा पिग, क्वीन, रिंग, सन and train. This is train. Now, अब हमारी नेक्स्ट सीक्वेंस आ रही है, लास्ट सीक्वेंस, लेटर U से लेटर Z तक। सो अब आप चेकिंग करेंगे और बताएंगे ये क्या है। ये क्या दिख रहा है आपको? बताओ क्या है? वो वैन। ठीक है, देखते हैं आपका आंसर करेक्ट है कि नहीं है। मैम, दिस इज वॉच। वॉच। नेक्स्ट इज, व्हाट इज दिस? इसको क्या बोलेंगे? इससे बताओ। मैम, हमें तो एक कार्टून दिख रहा है, बट हमें तो UVWXYZ रखना है। बॉक्स। लास्ट में किसका साउंड आ रहा है? एक्स। नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं। अम्ब्रेला। अम्ब्रेला। नेक्स्ट इज जू। इतने सारे एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल्स कहाँ देखने को मिल रहे हैं? जू। एंड हियर इज अनदर पिक्चर। येलो कलर। सो umbrella, van, watch, box, yellow, zebra, zoo, zip। सो मैम ने आपको आज कुछ हिडन गेम बताया था जिसमें आपको पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करके उनका साउंड पहचाना था, एंड दैट यू हैव डन वेरी गुड। सो आपको इस वीडियो को 2 और 3 टाइम्स देखना है और आपको पिक्चर रिकग्निशन साथ में उनका जिससे वो स्टार्ट होते हैं उसका साउंड रिकग्निशन को स्ट्रॉन्ग करना है। ओके, थैंक यू सो मच एवरीवन, हैव अ गुड डे।